तो गाइस हमारे पास है जो 6 इंच का जो सबवूफर है, आज हम इसका साउंड टेस्ट करेंगे, वो भी किसके साथ आपको पता है? नहीं। इस वाले इसको क्या बोलते हैं, हंडी, इस वाले हंडी के साथ। अरे बाप रे। तो चलिए इसको शुरू करते हैं। तो गाइस ऐसा ही लग रहा है कि ये जो हंडी है वो हमारे स्पीकर के लिए बना था। तो कैमरामैन जल्दी से एक डीजे सॉन्ग लगाओ। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को एक लाइक और चैनल को एक सब्सक्राइब जरूर कर देना।